Well, good morning, students. Now, today in EVS, we will study chapter number 2. Before that, in chapter number 1, we have already studied about body parts and the activity of hands and legs. Now, in chapter number 2, more on personal cleanliness. We will study about personal cleanliness and good habits. कुछ गुड हैबिट्स भी सीखेंगे और अपनी साफ़ सफाई का ध्यान, बॉडी पार्ट्स के सफाई का कैसे ध्यान रखेंगे वो हम सीखेंगे. ओके, लास्ट ईयर व्हाट हैपेंड इन स्टैंडर्ड 1, वी लर्नड हाउ टू कीप आवर बॉडी क्लीन. हम लोगों ने पढ़ा था चैप्टर 1 ईवीएस में, स्टैंडर्ड 1 में. लेट अस नो मोर अबाउट क्लीनलीनेस एंड गुड हैबिट्स. नाउ इट इज़ इट्स वेरी मच इम्पॉर्टेंट. यू आर एट होम and it's very much important for you to clean yourself. Let's see how to be healthy. It is very important to keep our body clean. Healthy rehne ke liye bahut zaruri hai that we should keep our body clean. See what all we do during the day, whole day, what you do. Guess, at first in the morning when you wake up, what you do? We brush our teeth twice a day, in the morning and at night also before going to bed. We brush our teeth, then we wash our mouth after every meal. After eating everything, we should rinse our mouth. Rinses as we हमें खुला करना चाहिए, rinses our mouth. कुछ भी खाने के बाद हमें ज़रूर wash करना चाहिए अपने mouth को, because the germs couldn't attack. As we take a bath daily, we clean our eyes, ears and nose. Now you are a big student, you can do it yourself. खुद से आप कर सकते हो. We wear clean and ironed clothes. That is also very important. And your parents can also support in that. Clean and ironed clothes पहनने में. We comb our hair neatly. We oil our hair regularly. In that way you will look smart also. Again, see that the very much important thing, because the germs go in our stomach with the through there. Nail mein germs rehte, agar aaye to wo hum with the help of nail they go to they go in our stomach. We cut our nails regularly. We should cut it. If we do not take care of our personal cleanliness, we will be unhealthy and sick. क्या हो जाएगा हम लोग unhealthy and sick, बीमार पड़ जाएंगे. Okay, look at Manu. There is a boy. How dirty is he looking? कैसा दिख रहा है ये. He is sick and unhealthy. ये बीमार है. Manu क्यों बीमार है? Let's know. Manu does not brush his teeth. Oh my God. He doesn't brush. Brushing helps us to fight tooth decay. Decay means बर्बाद होने से, गंदे होने से. Brushing helps us. Brush क्यों करते हैं हम लोग? Why do we brush our teeth? Brushing helps us to fight tooth decay. Okay. Now Manu doesn't take a bath every day. Oh no. He doesn't take bath also. See? If we do not take bath regularly, we smell sweating, पसीने की बदबू आती है, दुर्गंध. ओके, और इचिंग भी होती है, खुजली भी होती है. ओके, मनु डज नॉट कॉम्ब हिज हेयर. ही डजंट कॉम्ब हिज हेयर. इन द सेम वे, इफ वी डू नॉट कॉम्ब आवर हेयर, इट इचेस. इचे, खुजली करना, इचिंग होना. ओके, सी, at last Manu does not cut his nails. अपने nails भी नहीं cut करता है. So big nails. In your school ma'am check your nails. Up just every Monday or one day in a week. Germs leave and grow hair in his nails. पता है कीटाणु जो होते हैं germs nails के अंदर grow करते हैं. So that we should always clean our nails. Nails, teeth, body, whole body and hair.
वी शुड जस्ट केयर अबाउट दिस बॉडी पार्ट्स. सारे बॉडी पार्ट्स का हमें ऐसे ही ध्यान रखना चाहिए. सी दैट वन मोर पिक्चर इज फॉर यू. नाउ सी द पिक्चर गिवन बिलो एंड टिक द चाइल्ड यू वुड लाइक टू बी फ्रेंड्स विद. आप कैसे बच्चे से दोस्ती करना चाहोगे, लाइक दिस और दैट? ऑब्वियसली दिस वन आई हैव ऑल्सो टिक्ड. सी दैट. नाउ गुड हैबिट्स. बिफोर दैट यू लर्न अबाउट दैट पर्सनल क्लीनलीनेस. हमें कैसे बॉडी पार्ट्स के हेल्प क्लीनलीनेस सफाई करनी चाहिए. नाउ कम टू दैट गुड हैबिट्स. सम गुड हैबिट्स आर देयर इन योर बुक, सम मोर आई विल टीच यू. ओके, अलॉन्ग विथ क्लीनलीनेस वी शुड ऑल्सो फॉलो सम गुड हैबिट्स. क्लीनलीनेस के साथ गुड हैबिट्स भी फॉलो करने चाहिए. दीज आर सी दीज हैबिट्स हेल्प अस टू कीप अस फिट एंड हेल्दी. सो देन यू कैन बी अ स्मार्ट चिल्ड्रेन. ओके, अ वर्थ टॉकिंग और लाफिंग वाइल ईटिंग. खाने के समय बात नहीं करनी चाहिए. वी शुड अवॉइड इट, टॉकिंग और लाफिंग. ओके, नाउ सी दैट अगेन वन बैड हैबिट. व्हाट इज डूइंग? पुटिंग पिंस और शार्प ऑब्जेक्ट इनटू आईज और ईयर्स में हर्ट अस. इससे हमें हार्म हो सकता है. वी शुड नेवर पुट शार्प थिंग्स इन आर आईज और ईयर्स. शेयरिंग ऑफ हैंकरचिप्स हैंकी एंड टॉयल माई वॉट इट मे कॉज इन्फेक्शन. अपनी हैंकीज टॉवल शेयर करना, ये इन्फेक्शन इससे भी हो सकता है. सो ट्राई नॉट टू शेयर इट. अगेन यूज अ हैंकी वाइल कफिंग और स्नीजिंग. दिस इज ऑल्सो वेरी गुड हैबिट. कभी भी छींक आए वाइल कफिंग और स्नीजिंग, खांसी आए या छींक आए, वी शुड यूज हैंकी. हैंकी और वी शुड कीप आवर हैंड्स ऑन माउथ. कभी किसी के सामने ऐसे नहीं छींकना चाहिए और खांसना चाहिए. बाइटिंग नेल्स कैन मेक अस फॉल इल. समटाइम द क्वेश्चन आस बेटा कि बाइटिंग नेल्स आर गुड और बैड. बाइटिंग मीन्स दांत से काटना. ओके, सी दैट हाउ इज डूइंग. दैट इज वेरी मच बैड. ओके, इट्स बैड हैबिट. कटिंग नेल्स, कटिंग इट क्वेश्चन कम. समटाइम्स माई चिल्ड्रेन जस्ट नो दैट कट नेल्स इट्स अ गुड हैबिट. ओके, बट बाइटिंग बैड. बाइटिंग मीन्स दांत से काटना, कटिंग इज गुड. सो बाइटिंग नेल्स कैन मेक अस फॉल इल. इससे भी हम बीमार पड़ जाते हैं. नाउ आई हैव सम मोर गुड हैबिट्स फॉर यू. एक गुड हैबिट्स आपको पता चला. सी दैट पुटिंग शार्प थिंग्स इन ईयर्स. डू नॉट शेयर हैंकीज और टॉल. यूज अ हैंकी वाइल कफिंग और स्नीजिंग. एंड बाइटिंग नेल्स मेक अस फॉल इल. आई हैव वन मोर चार्ट फॉर यू. लुक, दिस इज अ चार्ट ऑफ गुड मैनर्स, गुड हैबिट्स. द फर्स्ट वन, वॉट इज द फर्स्ट वन? ग्रीट योर पेरेंट्स विद अ स्माइल एवरी मॉर्निंग. हर रोज उठ के हमें अपने पेरेंट्स के को स्माइल से मॉर्निंग करना चाहिए, विश करना चाहिए. ओके, ग्रीट योर टीचर्स एवरी डे एज यू डू. गुड मॉर्निंग मैम, आई ऑल्सो डू. गुड मॉर्निंग चिल्ड्रेन. नॉक बिफोर यू इंटर. इंटर करने से पहले नॉक करना चाहिए. इफ यू आर रॉन्ग सी सॉरी. बी पोलाइट टू एवरीबडी. हमेशा किसी से भी अच्छे से बात करना चाहिए, चाहे वो आपका लेबर हो, कोई भी वर्किंग मैन हो, आपको उससे अच्छे से बात करना चाहिए. ट्रीट ओल्ड पीपल विथ केयर. हमेशा ओल्ड पीपल की हेल्प करनी चाहिए, उनकी केयर करना चाहिए. एज यू हैव योर ग्रैंडपा एंड ग्रैंडमा एट योर होम. इफ़ यू हैव यू शुड केयर देम. दादू दादी घर पे होंगे, आपको केयर करनी चाहिए उनकी. गिव रेस्पेक्ट टू योर एल्डर्स. और बड़ों का सम्मान करना चाहिए, आदर करना चाहिए. से प्लीज इफ़ यू वांट समथिंग. इफ़ यू वांट एनीथिंग यू शुड से प्लीज. एंड इफ़ यू गेट इट, अगर आपको कुछ चाहिए तो प्लीज़ बोलना चाहिए. और अगर आपको मिल जाता है तो क्या बोलोगे? थैंक यू. स्पीक सॉफ्टली इन पब्लिक प्लेसेस. वी शुड नॉट शाउट और टॉक रूडली. वी शुड स्पीक सॉफ्टली. प्यार से बात करना चाहिए.
Okay, do not fight with your friends. Look, sometimes it happens. Our naughty children do it. Listen to others when they speak. Do not interrupt a conversation. जब दो लोग बात कर रहे हो तो बीच में नहीं बोलना चाहिए. Say hello when you meet somebody and say good day, goodbye as you leave. Cover your mouth and nose as you sneeze. ये मैंने आपको बताया है. There, say excuse me after you sneeze. और अगर गलती से छींक आ गई किसी के सामने या खांसी आ जाए तो क्या बोलना चाहिए? Excuse me. Share your things with your friends as you do with your lunch. In lunch time, share करके आप लोग खाते हो lunch में. Always ask before you borrowing somebody's things. Always you should ask. किसी की कोई, मान लो आपके पास पेंसिल रेजर शार्पनर नहीं रहता तो आप लेते हो अपने फ्रेंड से, तो यू शुड आस्क, पहले आपको पूछना चाहिए. ओके, देन यू टेक. एंड विश योर पेरेंट्स गुड नाइट एज यू विश गुड मॉर्निंग टू योर पेरेंट्स. सो विश योर पेरेंट्स गुड नाइट ऑल्सो. दिस इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ गुड हैबिट. सो आई हैव डिस्कस दिस मेन so many good habits. I want 5 good habits from your side also. You write and send it to me. 5 good habits. That's all for today.